Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Myself Urvi. So today's topic is how to download copyright free sound effects for YouTube videos. अपने YouTube videos के लिए हम copyright free sound effects कहाँ से डाउनलोड करें? आपने बहुत सारे यूट्यूबर्स के वीडियोस तो देखे ही होंगे। वो अपने यूट्यूब वीडियोस को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए उसके अंदर साउंड इफेक्ट्स यूज़ करती हैं। अगर आप लोग एंटरटेनमेंट वीडियोस, कॉमेडी वीडियोस, हॉरर वीडियोस या फिर ट्रैवलिंग व्लॉग्स, फैमिली व्लॉग्स जैसे या फिर कोई और कैटेगरी के व्लॉग्स बनाते हैं और उसके अंदर साउंड इफ़ेक्ट्स डालना चाहते हैं तो इस वीडियो पूरा एंड तक देखिए। ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है आपके लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए और अगर आपको कुछ समझ ना आए तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। सबसे पहले गूगल क्रोम ओपन करेंगे, फिर न्यू टैब लेंगे, फिर सर्चिंग बार में हम studio.youtube.com लिखेंगे। इसे सर्च कर देंगे, फिर नीचे यूट्यूब पे ऑडियो लाइब्रेरी दी है, वहाँ पे क्लिक करेंगे। देन आपको बहुत सारे फ्री म्यूजिक दिख जाएंगे, बट अभी हम साउंड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करते हैं। ऊपर आपको सर्चिंग बार दे रखा है, अगर आपको साउंड इफ़ेक्ट्स का नेम पता है तो सर्च कर सकते हैं, या ट्रैक टाइटल और ड्यूरेशन दे रखी है यहाँ पे, लेस देन, शॉर्टर देन, लॉन्गर देन, शॉर्टर देन लिख सकते हैं और कैटेगरी दे रखी है हमें। मैं यहाँ से हॉरर सेलेक्ट करके आपको बताती हूँ कैसे इफेक्ट से अप्लाई कर देंगे। ये हमारा डाउनलोड हो गया साउंड इफेक्ट। इसे भी मैं डाउनलोड कर रही हूँ, क्लिक करके एक बार चेक कर लेते हैं, देन इसे डाउनलोड कर लेंगे। ये हमारा डाउनलोड हो गया। अब मैं आपको सेकंड ऑप्शन पर लेके जाऊँगी। यहाँ पे हम मिक्स किट लिखेंगे, ऊपर सर्च कर देंगे, सबसे पहले जो ऑप्शन आ रहा है उस पर क्लिक करेंगे। देन डेस्कटॉप साइट ओपन करेंगे, देन ऊपर आपको साउंड इफ़ेक्ट्स दे रखा है, वहाँ पे क्लिक करेंगे। ऊपर बहुत सारी कैटेगरी दे रखी है और यहाँ पे लिख रखा है ऑल साउंड्स आर रॉयल्टी फ्री। आपको आगे चल के भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी ऐसा प्लेटफॉर्म से। ओके, मैं यहाँ से कैटेगरी चूज़ कर लेती हूँ। मैंने वाटरफॉल चूज़ किया है। यहाँ से इसको क्लोज करके दिखाऊंगी जो ऑप्शन के पास करेगा मैं तो नीचे से डाउनलोड कर लेते हैं। मैंने डाउनलोड कर लिए हैं। ओके फ्रेंड्स, गाइस, आप अपने वीडियोस में इन साउंड इफेक्ट्स का यूज़ करेंगे और आप अपनी वीडियोस को और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाएंगे। तो अगर ये वीडियो आपके लिए ज़रा सी भी हेल्पफुल है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए और मेरे इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।